अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्लच केबल बहुत ज़्यादा हार्ड है जिसकी वजह से आवाज़ कर रही है। आए इसकी मुकम्मल सर्विस करते हैं। दोस्तों हमें 14 नंबर की गोटी और एक प्लास की ज़रूरत होगी। प्लास की मदद से केबल को पकड़ कर रखें और 14 नंबर गोटी की मदद से इसके नेट को लूज़ करें। दोस्तों चूड़ियों को एंड तक लूज़ करना है। बीच में आपको कट दिखाई देगा, इस कट से केबल बाहर आएगी। इधर बाहर लिया। दोस्तों इस नेट को 10 नंबर चाबी की मदद से खोलेंगे और यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ एडजस्टिंग वाले नेटों को भी लूज़ करना है। ये आप देख सकते हैं, इनको 14 नंबर चाबी की मदद से लूज़ करेंगे। दोस्तों यहाँ पर भी प्लास की मदद से केबल को पकड़ के रखना है और 14 नंबर चाबी की मदद से इस नेट को खोलना है। दोस्तों ये जगह थोड़ी सी मुश्किल होती है, नेट खोलने में थोड़ी सी मुश्किल पेश आ सकती है। यहाँ पर भी दोस्तों नेट को आखिरी चूड़ियों तक लूज़ करना है ताकि इस कट की मदद से केबल आराम से बाहर आ जाए। दोस्तों केबल हमने बाहर निकाल ली है, अब इसकी सर्विस करते हैं। दोस्तों ये चेक करें, बहुत ज़्यादा हार्ड है। दोस्तों मेरे पास डब्ल्यू क्लीनर है, मैं इसकी मदद से तार की सर्विस करूंगा। अगर आपके पास ये ना हो तो आप सिलाई वाली मशीन का तेल किसी भी दुकान से बआसानी मिल जाएगा, वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा ब्रेक ऑयल डालकर भी यूज़ कर सकते हैं। आए इसकी सर्विस करते हैं। दोस्तों इसकी मदद से सर्विस जल्दी हो जाएगी, अंदर की कचरा और जंग वगैरह एकदम साफ़ होगा। दोस्तों इसको तब तक डालते रहें जब तक ये नीचे तक ना चला जाए। जिस टाइम ये नीचे गिरना शुरू हो जाएगा तो ये आहिस्ता आहिस्ता साफ़ हो जाएगी। साथ साथ दोस्तों इस तार को हिलाते रहें ताकि कचरा नीचे की जानब जाए।
दोस्तों डब्ल्यू क्लीनर थोड़ा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता नीचे आना शुरू हो गया है। दोस्तों ये चेक करें इसमें कितना ज़्यादा कचरा है। इसके नीचे फोकस ग्लास इधर ऊपर हमारे हाथ से नीचे लेट जाए। दोस्तों ये चेक करें केबल में कितना ज़्यादा कचरा था। दोस्तों तार मुकम्मल रवां हो चुकी है। अब इसको साफ़ कर वापस अपनी जगह लगाते हैं। दोस्तों जिस टाइम आप तार को खोलें तो इस एडजस्टिंग वाले नीचे वाले नट से नहीं छेड़ना, ऊपर वाले को मुकम्मल लूज़ करना है और इस कट की मदद से तार को अपनी जगह वापस डालना है।
केबल को वापस अपनी जगह लगाकर एडजस्टिंग करनी है। एडजस्टिंग को दोस्तों अच्छी तरह अपनी जगह टाइट कर दें। दोस्तों क्लच बिल्कुल नरम हो चुका है। अभी गाड़ी को स्टार्ट करके चेक भी कर लेते हैं क्लच अपनी जगह ठीक काम कर रहा है कि नहीं। दोस्तों गियर लगाकर भी चेक कर लें, सब गियर अपनी जगह ठीक लग रहे हैं। दोस्तों एडजस्टिंग हमेशा नीचे रखें। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी।